कि आप देख रहे हैं इस फोटो में कि नीचे से रास्ते हैं जिससे गाड़ी जा सकती है और ऊपर से हाईवे है। तो ये हाईवे किसके लिए है? ये हाईवे एनिमल्स लोगों के लिए, जानवरों के लिए है जो कि बिना गलती के गाड़ी से टकरा जाते हैं, चोट लग जाता है, मर जाते हैं। तो उसको बचाने के लिए ये ब्रिज बनाया गया है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इतना सुंदर ब्रिज दिल्ली और मुंबई एक्सप्रेस वे के रास्ते में है। सो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड और अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।